हेलो दोस्तों, अगर आपका बच्चा बीमार रहता है, जैसे सिर में दर्द या हाथ पैर दुखना या बुखार आना, तो उस कंडीशन में आप अपने बच्चे को सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाए गए आईवी जैसे प्लस सिरप को दे सकते हैं। डोज की मैं अगर बात करूं तो छोटे बच्चे जो 1 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उन्हें हाफ टी स्पून दे सकते हैं, और जो 1 साल से अधिक उम्र के बच्चे हैं उन्हें 5-5 ml ट्वाइस ए डे दे सकते हैं। और आप और इससे आपके बच्चे को लेने में भी कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि यह ऑरेंज फ्लेवर में मिक्स होता है आईवी जैसे प्लस सिरप।